बाप और बेटी ने जो किया वो आपकी आंखें खोल कर रख देगा। ट्रेन में सफ़र कर रहे बाप और बेटी का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इस वीडियो में बाप और बेटी को देखकर हर कोई हैरान था, मगर आगे जो हुआ उसे इस पूरी वीडियो में देखें। बाप और बेटी दोनों एक ट्रेन में बैठे थे, वहीं पर एक शख्स ने छुपकर दोनों की वीडियो रिकॉर्ड कर ली। पहले बेटी ट्रेन की ऊपर वाली सीट पर नमाज अदा करती है, उसके फ़ौरन बाद उसका बाप भी नमाज पढ़ने लग जाता है और इसी तरह दोनों बाप और बेटी अपनी नमाज कज़ा होने से बचा लेते हैं और चलती ट्रेन पर नमाज अदा कर लेते हैं और देखते ही देखते इनकी वीडियो वायरल हो जाती है। दोस्तों, नमाज हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। नमाज दीन का सतून है, नमाज कामयाबी की कुंजी है। एक वक्त की नमाज जानबूझकर छोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है। एक हदीस का मफ़हूम है कि क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। अगर उसकी नमाज सही निकली तो कामयाब रहेगा और अगर बेनमाजी हुआ तो नुकसान में पड़ेगा। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको भी 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए।